हेलो गाइस, आज फिर से आपका एक बार स्वागत है अपने जेपीएस एंटरप्राइजेस के स्टोर पे और पीसी सेटअप वर्ल्ड अपने यूट्यूब चैनल पे, जो इस स्टोर का अपना चैनल है। यहाँ पे आज एक छोटा सा बिल्ड किया जा रहा है अपने हिमांशु भाई का। आप आ जाए हिमांशु इधर। ये अपने हिमांशु भाई हैं और इनका नॉर्मल वर्क है, बहुत स्पेशल वर्क नहीं है, लेकिन थोड़ी थोड़ी ख्वाहिशें सबकी रहती हैं कि कुछ गेमिंग भी हो जाएगी, हल्का फुल्का फ्री फायर या और क्या खेल सकते हैं GTA 5 लो सेटिंग पर। तो इसके लिए जो इन्होंने ग्राफिक कार्ड का सिलेक्शन किया है वो 710 है, DDR5 के साथ है। ये आसूस का कार्ड है। A320 मदरबोर्ड है, Ryzen 5 3500 है, 6 कोर 6 थ्रेड पे आने वाला प्रोसेसर, 8 GB की वेंजेंस रैम है, 240 GB SSD है और अपना जो SMP है वो 450 वाट है एनटेक का। कैबिनेट जो यूज़ की जा रही है वो NX 230 है एनटेक की। तो ये पूरे बिल्ड की कॉस्ट अगर हम लोग एक बार सब जोड़ के देखते हैं तो नियर अबाउट करीब 32,000 की आ रही है। एक कम पैसे में सब तरीके से किफ़ायती बिल्ड बनाने की कोशिश की गई है और बहुत टाइम भी नहीं लगेगा। जल्दी से जल्दी हम लोग इस चीज़ को ओके करके हिमांशु को यहाँ से फ्री कर देंगे। हिमांशु यहीं लखनऊ से अपना बिलोंग करता है और ये बंगला बाज़ार अगर आप लोग जानते होंगे लखनऊ में, जो लखनऊ के रहने वाले होंगे वो तो बता देंगे कि बंगला बाज़ार कहाँ है। हिमांशु कैसे आना हुआ यहाँ पे? सर मैं यूट्यूब चैनल काफ़ी टाइम से देख रहा था हाँ, और मैंने सोचा कि मैं लखनऊ में रहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, जेपी एंटरप्राइजेस अपना है तो क्यों वहाँ ना जाए, तो यहीं चले आए सीधा किसी से पूछते पूछते बस तुरंत। चल और भाई ट्रस्ट भी है हमारा आप पे। ठीक है। अब हिमांशु का ये बिल्ड हम लोगों को कम से कम पैसे में फटाफट रेडी करना है और इसको एकदम प्रॉपर वे में केबल मैनेजर से लेके सब कर दें, जिससे ये आगे भविष्य में अगर ग्राफिक कार्ड वगैरह भी बढ़ाना चाहे तो कोई इशू ना आने पाए। तो बस गाइज इसको फटाफट रेडी करते हैं। 3200 FSB पे ये अपनी कोर्सर की वेंजेंस रैम है, DDR5 पे 2 GB का आसूस का ग्राफिक कार्ड है। मैक्सिमम इस वेरिएंट में अगर 710 में देखते हैं तो 710 में 2 GB DDR3 वाले कार्ड आते हैं। ये DDR5 वाला मिल गया, थोड़ा सा ये बेटर करना चाह रहा था, इस वजह से इस कार्ड को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया है। और Ryzen 3500 भी अच्छा प्रोसेसर अगर कहा जाए तो ठीक है। 6 कोर कम से कम मिल रहे हैं, 6 थ्रेड मिल रहे हैं। तो अगर इसकी कैलकुलेशन देखी जाए तो वो i5 के इक्विवेलेंट करीब करीब परफॉर्मेंस ये दे देता है 3500। तो इस बिल्ड को जल्दी से रेडी करते हैं और फिर मिलते हैं 5 मिनट में ब्रेक के बाद। थैंक यू। I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy. I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready to slow down. Just slow down. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. To a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing.
unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy. I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I'll fall into a trap that I'm in. तो भाई लोग, ये जो अपना छोटा पीसी एक लोअर रेंज का स्टार्ट किया गया था, भाई ने बड़े पैसे इकट्ठा किए होंगे, तब हम लोग इतने आसानी से बोल देते हैं लो रेंज, हाई रेंज, मिड रेंज। 32,000 रुपये भी इकट्ठा करते हुए उसने सोचा है, कार्ड स्वैप किया है, तब जाके लिया है। 640 रुपये एक्स्ट्रा भी पे किए हैं। तो ऐसा नहीं है, छोटा अमाउंट नहीं है, लेकिन इसको लो रेंज का CPU बोला जाएगा। तो ये अब अपना रेडी हो चुका है। लुक आपके सामने है, केबल मैनेजर वगैरह सब कुछ ओके हो चुका है, विंडो डाल दी गई है, और सॉफ्टवेयर ये अपना घर पे जाके ही चेक कर पाएंगे। यहाँ पे तो पॉसिबिलिटी है नहीं, आज बारिश का मौसम है भी अच्छा सा। तो इसको फटाफट बस जल्दी से आप लोगों को लास्ट इसका आउटरो देना था, तो उसके बारे में बस जो स्पेक्स हैं वो आपको बता दिया गया। ये कैबिनेट आप जो देख रहे हो, इसमें एक चीज़ अच्छी है कि ऊपर भी आप चाहो तो 240 का लिक्विड कूलर लगा सकते हो। कम पैसे में अच्छी कैबिनेट है, 3,000 रुपये की रेंज में आने वाली कैबिनेट है, जिसमें 240 का लिक्विड कूलर भी आप लगा सकते हो। एक फ़ैन पीछे मिलता है जिसको हम लोगों ने इधर प्लेस कर दिया है, क्योंकि एक ARGB फ़ैन भी आगे लगाएगा, तो इसने इधर शिफ्ट करा लिया है। आगे कभी फ़ैन चेंज करना हुआ तो यहाँ पे एक ARGB फ़ैन इंक्लूड होगा। तो बस गाइज़, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है, लेकिन बहुत मेहनत से इकट्ठा किया हुआ है, एक अच्छा सिस्टम है। तो इसको बस खूब बस लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और जितने हो सके उतने सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।